ट्राई नॉट टू लव चैलेंज, अगर ऐसे तो वीडियो को लाइक करना। और अभी तो रुको। डॉक्टर साहब। हाँ छोटू बताओ क्या दिक्कत है? पता नहीं भैया क्या हो गया, 2-3 दिनों से खाना नहीं खाया जा रहा है। लेकिन एक सेकंड, ये लो दवा, सुबह शाम खानी है। पर डॉक्टर साहब इसको खानी कैसे है? खाना खाने के बाद। मारा क्यों? अबे लोड़े, अगर मैं खानी खा लेता तो तेरे पास क्या झकमारा नहीं आता? एक्सक्यूज मी, जी आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम राजन है। अच्छा, आपकी शादी हो गई है क्या? जी अभी नहीं हुई। तो जब आपकी शादी हो जाएगी तो सबसे पहले आप अपनी वाइफ को लेकर कहाँ जाएंगे? जी बेडरूम में।